ভোট পরবর্তী হিংসায় উত্তপ্ত হয়ে উঠল অন্ডাল। দলীয় কার্যালয় ভাঙচুর এবং বোমাবাজির অভিযোগ উঠল। ভোট পরবর্তী হিংসায় অন্ডালের কাজরা এলাকা খুবই উত্তপ্ত হয়ে উঠল। শনিবার দিন 8ই জুলাই ছিল রাজ্যে পঞ্চায়েত ভোট। পঞ্চায়েত ভোটে রাজ্যের বিভিন্ন জায়গাতে ঝরেছে রক্ত, উঠেছে শাসক দলের বিরুদ্ধে বুথ দখলের অভিযোগও। ভোট পর্ব শেষ হতেই অন্ডালের কাজরা এলাকা উত্তপ্ত হয়ে উঠল। শাসক দল তৃণমূলের অভিযোগ, কাজরা এলাকার সিপিআইএমের কর্মী সমর্থকেরা 118 এবং 117 নম্বর বুথ দখলের চেষ্টা করেছিল। তাদের বুথ দখলের চেষ্টায় বাধা দিতেই তৃণমূলের কার্যালয় ভাঙচুর এবং তৃণমূল প্রার্থীর বাড়িতে ভাঙচুর চালানোর অভিযোগ ওঠে। পাশাপাশি অভিযোগ অস্বীকারও করে সিপিআইএমের তরফে পাল্টা অভিযোগ করা হয়। এলাকার সিপিআইএম নেতা তুফান মণ্ডল পাল্টা অভিযোগ করে বলেন, সিপিআইএমের লোকেরা বুথ দখল করেননি, বুথ দখল করেছিল তৃণমূলের নেতাকর্মীরা। তাদের সেই বুথ দখলে বাধা দিতে সিপিআইএমের লোকেদের উপরে চড়াও হয় তৃণমূলের নেতাকর্মীরা, তাই জানান তুফানবাবু। বুথের বাইরে সিপিআইএমের তৃণমূল এবং সিপিআইএমের মধ্যে বচসা বেঁধে যায়। বচসা শেষ পর্যন্ত হাতাহাতিতে গড়িয়ে পড়ে। তুফানবাবু জানান, তৃণমূলের লোকেদের বুথ দখলের চেষ্টা ব্যর্থ করতে গেলে তৃণমূলের দুষ্কৃতীরা আক্রমণ করে সিপিআইএমের লোকজনদের উপরে। পরে প্রচুর সংখ্যক সিপিআইএমের কর্মী এবং সমর্থক জড়ো হয়ে তৃণমূল কর্মীদের প্রতিরোধ করে সিপিআইএমের প্রতিরোধের মুখে পড়ে সেখান থেকে পালাতে বাধ্য হয়। তৃণমূল কর্মীরা জানান, এরপর তৃণমূল কর্মী সমর্থকেরা জড়ো হয়ে সিপিআইএমের দলীয় কার্যালয় ভাঙচুর চালায় বলে অভিযোগ করেন সিপিআইএমের নেতা তুফান মণ্ডল। পরিস্থিতি তখন উত্তপ্ত হয়ে ওঠে এবং ভোট পর্ব শেষ হওয়ার পর কাজরা এলাকার 117 এবং 118 নম্বর বুথের তৃণমূল প্রার্থী চন্দন সিং জানান, 117 এবং 118 নম্বর বুথ দখলের চেষ্টা করেছিল সিপিআইএমের নেতাকর্মীরা। তাদের বুথ দখলের প্রচেষ্টা ব্যর্থ করতেই প্রতিহিংসায় সিপিআইএমের বহু সংখ্যক দুষ্কৃতী এসে তৃণমূলের 3টি দলীয় কার্যালয় এবং তার বাড়িতে গাড়ি এবং বাড়িতে হামলা চালায়, আসবাবপত্র ভেঙে ফেলে, টিভি ক্যামেরাও ভেঙে দেয়। পাশাপাশি এলাকাতে বোমাবাজি করে সিপিআইএমের দুষ্কৃতীরা বলে অভিযোগ করেন তৃণমূলে। ঘটনার পরিস্থিতি উত্তপ্ত হয়ে উঠলে ঘটনাস্থলে আসে অন্ডাল থানার পুলিশ বাহিনী, আসে কেন্দ্রীয় বাহিনীও। চন্দনবাবুর অভিযোগ, সিপিআইএমের দুষ্কৃতীদের হাতে মার খেয়েছে বহু তৃণমূল কর্মী, মার খেয়েছে তার ভাইও, বর্তমানে সে চিকিৎসাধীন। এলাকায় উত্তেজনাকর পরিস্থিতি থাকায় ঘটনাস্থলে রয়েছে পুলিশ পিকেটও। আমরা ছাপ্পা দিইনি, ছাপ্পা ওরাই দিয়েছে। ছাপ্পা রুখতে গিয়ে আমাদের কমরেডরা হচ্ছে গিয়ে মার খেয়েছে। মার খাওয়ার পর তারা ঐক্যবদ্ধ হয়ে তারাও হচ্ছে গিয়ে ওদেরকে আক্রমণ করেছে। আক্রমণ করে যখন তখন ওরা পালিয়ে যায় এলাকা ছেড়ে, এবং সেই সময়ে রাস্তার উপরে আমাদের লোকজন ছিল। পরে হচ্ছে গিয়ে খাসকাজরা এবং কাজরা গ্রাম থেকে বেশ কিছু তৃণমূলের কর্মী সমর্থক গিয়ে আমাদের অফিসটা ভাঙচুর করে, এবং হচ্ছে গিয়ে বিভিন্নভাবে আমাদের যারা লোকজন ছিল তাদের पार्टी वाले लोग 50 से ज्यादा लड़के लोग आए, आकर के हमारे गाड़ी, हमारा कैमरा, और हम औरतों को कह रहे सारे औरत निकलो, सबको पीटेंगे, डंडा दिखा रहे थे हम लोग को कि सबको मारेंगे, एक एक औरत और एक एक मर्द को मारेंगे कह रहे थे लोग। किस कारण वो लोग का वोट नहीं छपा, वो लोग हारने की नौबत पे आ गए, इसीलिए वो लोग हारने के नौबत पे आ गए। वो लोग पहले हमारे देवर को मारे लोग, वो आज हॉस्पिटल में गए हैं, वो भर्ती है हॉस्पिटल में, और पीछे उसके बाद ये लोग आए हम लोग को पीटने के लिए। हमारे घर के हर एक मर्द को मारेंगे, कह रहे की सारी औरत को भी मारेंगे। कौन पार्टी करते हैं? सीपीएम पार्टी वाले लोग। आप लोग क्या करते हैं? हम लोग टीएमसी पार्टी के हैं। सीपीएम पार्टी आसिक मियां का बेटा भी था उसमें, सारे लोग थे, आसिक मियां का पूरा खानदान खड़ा था। रमेश सिंह को वोट छापने नहीं मिला। जो राजन सिंह है जिनका नाम, जो कैंडिडेट खड़ा है, वो उसके बारे में बोल रहे हैं, उसको वोट छापने का मौका नहीं। वो तो जान रहा था कि हम हारने वाले हैं, उसको वोट छापने का मौका नहीं मिला, जिसकी वजह से उसने नीरज सिंह के ऊपर वार किया। आपका नाम? पूजा सिंह है। हम टीएमसी पार्टी खड़ा हुए थे,
बूथ दखल करने के लिए सीपीएम वाला लोग आया था, हम लोग का जो बूथ एजेंट था वो लोग अटकाए वहाँ पर, वो लोग फिर बहुत बड़े मैंने 100-150 के तादाद में किराया है, बूथ के पास मारपीट किया है, मेरा दो भाई का माथा फट गया है और खांदरा में एजेंट है, उसके बाद मेरा घर पे गया है, कैमरा तोड़ा है, गाड़ी खड़ा था हम लोग का गाड़ी तोड़ा है, हम लोग का पार्टी ऑफिस तीन को पार्टी ऑफिस में तोड़ फोड़ किया है, लड़का लोग को मारा किया है घर में, बॉम्ब चार्ज किया है, बॉम्ब चार्ज किया दो ठो हम सुने हैं, उसके बाद हमने सुने हैं कौन किया है, सब कौन किया ये सब तूफान मंडल था, पोलिस मंडल था, उसके बाद आशिक मियाँ भोला था, जाबिर था, उसके बाद आज़ाद था, आशिक का भाई था, कौसर था, उसका बेटा साहिद था, ये लोग सब मिलकर बूथ दखल करने के लिए वो लोग आ रहा था, वो लोग मनसा बूथ दखल कर रहा, हम लोग अटकाए हैं इसके लिए, वो लोग हाथापाई हुआ है वहाँ पर, उसके बाद वो लोग आदमी जुटाया है। कितना नंबर बूथ में? 117-118 नंबर बूथ में। आपका शुभ नाम? मेरा नाम चंदन सिंह। बम फोड़ा कि पड़ाका फोड़ा, वहाँ कार्नर में फोड़ा था चलने से पहले, पार्टी वाले लोग 50 से ज्यादा लड़के लोग आए, आकर के हमारे गाड़ी, हमारा कैमरा, और हम औरतों को कह रहे सारे औरत निकलो, सबको पीटेंगे, डंडा दिखा रहे थे हम लोग को कि सबको मारेंगे, एक एक औरत और एक एक मर्द को मारेंगे कह रहे थे लोग। किस कारण? किस कारण? वो लोग का वोट नहीं छपा, वो लोग हारने की नौबत पे आ गए, इसीलिए वो लोग हारने के नौबत पे आ गए। वो लोग पहले हमारे देवर को मारे लोग, वो आज हॉस्पिटल में गए हैं, वो भर्ती है हॉस्पिटल में, और पीछे उसके बाद ये लोग आए हम लोग को पीटने के लिए, हमारे घर के हर एक मर्द को मारेंगे, कह रहे की सारी औरत को भी मारेंगे। कौन पार्टी करते हैं? सीपीएम पार्टी वाले लोग। हम लोग क्या करते हैं? हम लोग टीएमसी पार्टी के हैं, सीपीएम पार्टी। आशिक मियाँ का बेटा भी था उसमें, सारे लोग थे, आशिक मियाँ का पूरा खानदान खड़ा था। रमेश सिंह, रमेश उसको वोट छापने नहीं मिला, रमेश सिंह के बेटा को वोट छापने नहीं मिला, जो राजन सिंह है जिनका नाम, जो कैंडिडेट खड़ा है वो उसके बारे में बोल रहे हैं, उसको वोट छापने का मौका नहीं, वो तो जान रहा था कि हम हारने वाले हैं, उसको वोट छापने का मौका नहीं मिला, जिसकी वजह से उसने नीरज सिंह के ऊपर वार किया। आपका नाम? पूजा सिंह है।